तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं खांसी और जुकाम के लिए अदरक की चाशनी। उसके लिए हमने अदरक को घिस लिया है और एक फ्राई पैन लेते हैं जिसमें चीनी डालेंगे। जितना मीठा आप खाएं उस हिसाब से उसमें पानी डालकर चाशनी बनाएंगे, एक तार की चाशनी। फिर उसमें घिसा हुआ अदरक डालेंगे जो अभी हमने घिसा था। उसको अच्छे से भूनेंगे बिल्कुल लो फ्लेम पर। उसमें डालेंगे काली मिर्च और काला नमक, दालचीनी पाउडर अपने हिसाब से स्वाद अनुसार, और अच्छे से मसालों को भी भून लेंगे। और जब तक ये थोड़ी थिक नहीं हो जाती तब तक इसको खदकने देंगे। और इसको 1 चम्मच सुबह